तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। आप लोग अंकित बेनीपुरिया को तो जानते ही होंगे। उन भाई का 75 दिन का चैलेंज था, तो उनकी अच्छी खासी बॉडी बन गई है और बहुत ज़्यादा फेमस हो गए। तो उनका ये आज चैलेंज हम भी उठाते हैं और चलिए शुरू करते हैं आज हम भी अपना चैलेंज। तो हम लेते हैं 70 दिन का चैलेंज। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं आपको अपनी बॉडी दिखाता हूँ कैसा है शरीर का स्ट्रक्चर। तो अभी फ़िलहाल बॉडी इस तरह की है और देखते हैं 70 दिन में क्या चैलेंज आ रहा है, क्या चेंजेस मिलेंगे 70 दिन में देखने के लिए। और रोज आपको दिखाएंगे डाइट डाइट खाना पीना और एक्सरसाइज जो भी थोड़ी बहुत करेंगे। ज़्यादा जगह तो है नहीं, वैसे छोटा सा रूम है, उसमें जो भी करेंगे आप लोगों को दिखाएंगे और फिर देखते हैं क्या चेंजेस आते हैं।